आता है, साउंड ऐसा फटने जैसा आवाज़ आता है, अपन को ऐसा चिरचिर करता है। तो भाई किस वजह से होता है? तो भाई एक्चुअल में क्या होता है भाई, ये जो मारुति की गाड़ियाँ हो गई और भी कुछ मेरे को नहीं पता, लेकिन मारुति गाड़ी के अंदर भाई मेरा जो है एक्सपीरियंस वो मैं आपको बता रहा हूँ। तो भाई यूजुअली क्या होता है, डोर के अंदर एक डैम्पिंग नाम की चीज़ होती है। बहुत लोग डैम्पिंग करते हैं, डैम्पिंग बड़े बड़े शीट लगाए थे, लेकिन मारुति के डोर के अंदर भाई क्या होता है, ये भाई मतलब कि प्लास्टिक का पन्ना चिपका के देते हैं यार। इस वजह से ऐसी रैटलिंग नॉइज़ आती है। इसको फिक्स करने के लिए हमको डैम्पिंग ही करानी पड़ती है।